ये है ऑटोमेटिक वेट एंड ड्राई वैक्यूम क्लीनर रोबोट। इसमें लगा सेंसर गंदगी डिटेक्ट कर लेता है और ऑटोमेटिकली सफाई। 5,000 में रोबोट वैक्यूम क्लीनर लेके आ गए हो आप? बिल्कुल, ये रहा सर। ये वाला कितने का मिलेगा? तो 25,000 का आता है महंगा। ये तो सर आपको 12,000 में मिलेगा। 12,000 25,000 वाला दे रहे हो? जी। सर दिखाओ तो एक बार, वारंटी वगैरह दे रहे हो इसकी आप? सर पूरी वारंटी मिलेगी GST ब्रांड से? बिल्कुल जीएसटी बिल भी मिलेगा? जी। ये देखो भाई, ये कंडीशन आपको मिलने वाला है। अगर इसकी एमआरपी की बात करें तो 25,000 एमआरपी और अपने यहाँ पे मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ 12,000 रुपए का। इनबिल्ट एलेक्सा, गूगल होम्स। क्या बात है भाई, ये देखो। और ये वाला दिखा दो एक बार। ये देखो सर, कौन सा ब्रांड है ये? ऑनसन ब्रांड है सर। ठीक है।